एज यू गो अप फ्रॉम एक्वेचर योर एबिलिटीज विल इंक्रीज कलर बिकम्स फेयर विद गुड हेल्थ यू विल टेक टॉप लेस एंड गेट लीडिंग कैपेबिलिटीज इट मे बी नोटेड दैट नॉर्थर्न पीपुल एंड साउथर्न पीपुल इज रिलेटिव रिलेटिव टर्म विद रिस्पेक्ट टू लेटिट्यूड्स पीपल्स लिविंग ऑन 17th लेटिट्यूड आर साउथर्न इन रिस्पेक्ट टू पीपुल लिविंग ऑन 18th लेटिट्यूड एंड नॉर्थर्न इन रिस्पेक्ट टू 16th लेटिट्यूड एज यू गो अप द पीपल ग्रेजुअली बिकम शार्प क्लेवर एबल फेयर लेस टैकेटिव एंड एज यू गो डाउन दे विल बिकम टैकेटिव डार्क सिंसियर समहाउ फुलिशनेस एंड वीक इन हेल्थ नॉर्दर्न पीपुल कॉन्क्योर एंड डोमिनेट साउथर्न एरियाज द पीपुल एट लार्ज माइग्रेट फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ इन सर्च ऑफ फूड द साउथर्न पीपुल वर्क एज अ फार्मर फॉर द नॉर्दर्न पीपुल एंड नॉर्दर्न पीपुल मेक वेपन्स टू कंट्रोल द साउथर्न पीपुल एंड विथ द हेल्प ऑफ दीज वेपन्स दे स्नेच फूड एंड रिसोर्सेज ऑफ द साउथर्न पीपुल The difference between north and south can be seen with a 1 degree difference of latitudes. The people living in higher latitudes feel proud. Southern people never go north. Indians never went to north, but always northern people, for example, Ghori, Ghazni, Mughal rulers came to south. In the last, many European nations came to conquer India, but English people succeeded. This is the reason if the country is big, then the capital is always made in north to control the southern people from north. In small country, the position of capital is not so important. Because some political and social factors can be more influential. Even then, the working people in the capitals of small country will be at large of northern areas. If we see in respect to Pakistan, Pakistan starts from 23 latitudes and ends up 37 degrees. And its capital is at 34 degrees approximately. In the beginning, when Pakistan came into existence, the federal capital was Karachi. But it was unnatural according to this theory, so it is shifted to Islamabad. Three provinces of the country, NWFP, Pakhtunkhwa, Khyber Pakhtunkhwa, Punjab, Balochistan. Hence, their provincial capitals are in north. Only Sindh province has its capital unnaturally in south. Therefore, you can see a lot of anomalies and problems peculiar to this province. Even then, the people in the secretariat are of Upper Sindh. Due to southern capital, their brains are not working with their full capabilities. If we see on the whole, in the country, most important departments are dominated by the northern people of the country. For example, airport, custom, passport, police, etc. India starts from 8th latitude and ends 34 approximately, and his capital is at 28th latitude. The whole country is governed from north. In respect to Germany, if we see, the Germany is approximately in north of the Europe. So why? Hitler called the German as a great nation and in a world war conquered all the neighboring and southern countries. But when he went in the north towards Russia, he failed. Because according to theory, southern cannot fight with northern people. The victory of north cannot depend on the shape of the country, but actually the people of the area. It can be defined by the formula later on. If there is a war between two countries on the same latitudes, then this war will run for a long time, maybe many years.
for example, Iran, Iraq war. And the victory can be predictable. In Indo-Pak war, Pakistan has nominal advantage over India, because India ends at 33 approximately and Pakistan at 37 approximately. But the part of populated area in from 33 to 37 in Pakistan is less. Ability of a country does not depend on the geographical boundaries of the country, but it depends on the populated area of the of that country, that at what latitude they are. Those are. After calculating that through formula, that is called actual capability of that country. The actual capabilities can be calculated through the formula devised by me. जैसा कि मैंने अभी ज़मीन की जो है वर्चुअल लाइंस के बारे में ज़िक्र किया है, तो वो मैं आपको बताऊं कि ये जो है ज़मीन के मरकज़ी जो हेमिस्फीयर है इसके बीच का इलाका, ये इक्वेटर कहलाता है। तो इक्वेटर को ज़ीरो दर्जे माना जाता है। इससे लेके ऊपर तक जो है पोल तक जो लाइनें गई हुई हैं, यहाँ तक जो है ये जो है नॉर्थन पोल कहलाता है। ये जगह है नॉर्थ 90 दर्जे कहलाते हैं। ये सारे इस पर लाइनें खींची हुई हैं, ये लाइनें और भी इसमें मौजूद हैं, और यहाँ से लेके जो इक्वेटर से लेके यहाँ तक जो है 90 दर्जे हैं। ये इक्वेटर जो है, इक्वेटर से ऊपर जो है इसमें जो है 90 दर्जे हैं, और इक्वेटर से नीचे भी इसी तरह से 90 दर्जे हैं जो साउथ के ऊपर जाते हैं, साउदर्न हेमिस्फीयर पे। और ये जो पूरा इलाका आधा ऊपर और आधा नीचे, इसको कहते हैं, ऊपर वाले को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहते हैं और नीचे वाले को साउथर्न हेमिस्फीयर कहते हैं। तो ये इक्वेटर जो है, इससे ऊपर तक 90 लाइनें खींची हुई हैं, और हर लाइन जो है उसको हम एक दर्जा कहते हैं, और ये तुलुल अर्ज भी कहलाती हैं। लाइनें तुलुल अर्ज कहलाती हैं, या इंग्लिश में इसको हम लेटीट्यूड्स कहते हैं। और इन दो लाइनें जो इसमें जो 90 लाइनें हैं, तो हर दो लाइन के दरमियान जो है मुसावी फासला है, और वो है 69 माइल्स का। तो अब इसमें जो इक्वेटर है उसको ज़ीरो हम मानते हैं, तो ऊपर वाले को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, नीचे वाले को साउथर्न हेमिस्फीयर। और जो ऊपर का दर्जा है, तो 23.5 दर्जे के ऊपर भी एक वर्चुअल खत खींचा गया है, एक लाइन खींची गई है 23.5, उसको हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये नज़र आ रही है ये पीली लाइन, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहलाती है, जो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। और इसी तरीके से एक लाइन जो है वो यहाँ खींची गई है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये यहाँ पर 23 दर्जे पे खींची गई है। यानी यहाँ इक्वेटर जीरो से 1, 2, 3, 4 ऊपर जाती हैं लाइनें, और 1, 2, 3, 4 लाइनें इस तरह करते हुए 90 लाइनों तक नीचे जाया करती हैं। तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न 23.5 दर्जे पे आता है। इसकी खास बात ये है कि इसको हम मिंतका हारना कहते हैं, यानी यहाँ पर सारा साल जो है ना वो तकरीबन गर्मी रहती है, और सर्दी का मौसम यहाँ पर नहीं होता। ये ट्रॉपिकल एरिया कहलाता है, और यहाँ पर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है। और यही वजह है कि मेरे इस थ्योरी के अंदर ये बयान किया गया है कि यहाँ के लोग दुनिया के ऊपर, इस इलाके के में रहने वाले लोग जो पूरी ग्लोब में चारों तरफ इसके रह रहे होते हैं, इस इलाके के अंदर रह रहे होते हैं, ये दुनिया के ऊपर कोई इफ़ेक्ट नहीं डाल सकते। दुनिया की के ऊपर कोई ओवरऑल इसका कोई बड़ा इफ़ेक्ट कल्चरल, सोशल और किसी और हवाले से नहीं होता है। तो ये इस बात है। फिर इसके बाद आप ये देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है, इससे नीचे जब जाएंगे आप, तो 66.5 दर्जे जब आएंगे, तो वहाँ पर भी एक खत खींचा गया है, और इसको कहते हैं आर्कटिक एंटार्कटिक सर्किल। ये साउथ में ये 66.5 दर्जे के ऊपर है खत, और 66.5 पे जाके फिर ये 90 पे पोल आ जाता है। और इसी तरीके से ये अंटार्कटिक सर्किल आता है, और इसी तरह हेमिस्फीयर जो है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो है, उस पर भी 66.5 दर्जे के ऊपर जाके एक सर्किल खींचा गया है गोल, और इसे भी आर्कटिक सर्किल कहते हैं। इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे कि आर्कटिक सर्किल का क्या मतलब है, और वो उसका क्या मतलब है। और इसके बाद अब हम जो बात करेंगे, वो हम उस फार्मूले के बात करेंगे जिससे किसी मुल्क की में मौजूद लोगों की पोटेंशियलिटी को कैलकुलेट किया जाता है। अब जैसे मैंने फार्मूले की बात की, तो देखिए यहाँ पर एक तो रेड स्क्वायर है, दूसरा उसके अंदर ग्रीन एक एरिया शो किया जा रहा है। ये रेड स्क्वायर समझिए कि एक मुल्क का एरिया है। मुल्क का एरिया भी मतलब इस तरह नहीं होता बिल्कुल स्क्वायर ज्योमेट्रिकल शेप के अंदर,
तो रेंडम में, लेकिन इसको फर्ज कर लें कि ये इस तरह के स्क्वायर में है, और उसके अंदर जो ये ग्रीन एरिया है ये असल में वहाँ पॉपुलेशन है जो उस मुल्क के इलाके में रह रही है, यानी अक्सरियती पॉपुलेशन। इसमें भी अगर पॉपुलेशन है तो इक्का दुक्का कहीं है तो उसको हम काउंट नहीं करेंगे कैलकुलेशन में, बल्कि जहाँ पर अक्सरियती पॉपुलेशन रहती है उस मुल्क की, तो उसके लिए हमने ये एरिया बनाया है। और ये एरिया जो मुल्क का एरिया, ये भी इसी तरह से हो सकता है जिस तरह का ये एरिया है, लेकिन उसको हम कैलकुलेशन में नहीं ले रहे। हम कैलकुलेशन में सिर्फ किसी भी मुल्क के उस एरिया को लेते हैं जो कि पॉपुलेशन का एरिया होता है। और ये ऊपर जो लाइनें आप नीचे जाते हुए देख रहे हैं 20, 21, 22, ये तमाम की तमाम लॉन्गिट्यूड्स हैं, और ये लॉन्गिट्यूड्स हैं, और फिर दूसरी ये लाइनें जो जा रही हैं ये लेटीट्यूड्स हैं, मसलन 10, 11, 12, 13, 14, 15। हमारा ज़्यादातर जो ये इससे वास्ता है हमारा, वो लेटीट्यूड से है, लेटीट्यूड के नंबरों से है कि वो लेटीट्यूड कौन से दर्जा है, यानी 10 दर्जा है तो उसकी इंपॉर्टेंस है, 11 दर्जा है तो उसकी और मजीद इंपॉर्टेंस होती है, क्योंकि ये हम समझिए नॉर्थ की तरफ या पोल की तरफ जा रहे होते हैं, 10, 11, 12 इस तरह जीरो से हम ऊपर जा रहे होते हैं पोल की तरफ तो ये दर्जे बढ़ते जाते हैं, और इक्वेटर से हम जब साउथर्न पोल की तरफ जाते हैं तो भी ये दर्जे बढ़, तो ये दर्जे बड़े इंपॉर्टेंट रखते हैं। लेकिन ये नंबर जो है 20, 21, 22 लेटीट्यूड के, ये नंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ जो इंपॉर्टेंस इनकी है वो ये है कि ये कितने बॉक्सेस इसमें आ रहे हैं, यानी ये कितने बॉक्स, 21 से 22 एक बॉक्स, या 22 से 23 एक बॉक्स, तो ये कुल बॉक्स किस तरह है। तो हमने यहाँ पर लिखा है कि बी जोग्राफिकल एरिया फॉर सपोज कंट्री ए, पॉपुलेटेड एरिया इन द सपोज कंट्री, और किसी भी पॉपुलेशन के लिए पोटेंशियलिटी किसी मुल्क की निकालने के लिए पॉपुलेटेड एरिया को हम डिस्कस में लाते हैं। लेटीट्यूड्स हैं ये नंबर मैंने यहाँ शो कर दिया, लॉन्गिट्यूड्स के ये नंबर ये शो कर दिए। अब इसमें कैलकुलेशन फार्मूले के मुताबिक है कि लेटीट्यूड 11 है तो 11 के ऊपर लॉन्गिट्यूड्स के कितने बॉक्स आ रहे हैं, 4 बॉक्स आ रहे हैं लॉन्गिट्यूड्स के ना। इसी तरीके से 12 है, ये 12 के ऊपर कितने बॉक्स आ रहे हैं, 4.5 समझिए बॉक्स आ रहे हैं 12 के ऊपर, यहाँ से लेके यहाँ थोड़ा सा कट गया ना ये हिस्सा, वरना यहाँ तक आता तो पूरा। तो इस तरीके से ये हमने ये लिखा है, और उसको यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई कर जमा कर लेंगे। ये हर लाइन के ऊपर जो है, हर लेटीट्यूड्स के ऊपर जो पॉपुलेशन रहती है उसकी जो है ये पोटेंशियलिटी यहाँ पर हम मेजर कर रहे हैं, देख रहे हैं, और जब जो है इन तमाम को टोटल करेंगे तो पूरे मुल्क की पोटेंशियलिटी यहाँ पर आ जाएगी। अब ये एक मुल्क की पोटेंशियलिटी है, इसी तरह हम दूसरे मुल्क की पोटेंशियलिटी को भी कैलकुलेट कर सकते हैं, फिर उन दोनों को आपस में डिवाइड करेंगे तो उनका जो रेशो आएगा उसके मुताबिक हम बताएंगे कि कौन सा मुल्क किस मुल्क के जरिए, किस मुल्क से कितना ज़्यादा कैपेबल है और अपने अंदर पोटेंशियलिटीज़ रखता है। मिसाल के तौर पर ये 223 है, तो अगर हम कोई दूसरा मुल्क की इसी तरह फार्मूला निकालते हैं और वो अगर आता है 110, तो हम कहेंगे कि ये वाला मुल्क जो है वो 110 जो वाले मुल्क से डबल सलाहियत रखता है, डबल पोटेंशियल रखता है, उसकी पॉपुलेशन डबल सलाहियतों की मालिक है। तो ये किसी कंट्री की पोटेंशियलिटी को जानने का एक फार्मूला मैंने डिज़ाइन किया है। इसके अलावा हर फर्द की पोटेंशियलिटी को जानने के लिए भी एक दूसरा फार्मूला है जो मैं आपको अभी कुछ देर बाद बताऊँगा।